ನಮಸ್ಕಾರ ಸ್ವಾಗತ ನಾನು ಆಗಸ್ಟ್ ಹದ್ನಾಲ್ಕರಂದು ನಾಸಿಕ್ನ ಸಿನ್ನಾರ್ನಲ್ಲಿ ನಡೆದ ಧಾರ್ಮಿಕ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವೊಂದರಲ್ಲಿ ರಾಮಗಿರಿ ಮಹಾರಾಜ ಆಕ್ಷೇಪಾರ್ಹ ಹೇಳಿಕೆಯನ್ನು ನೀಡಿದ್ದಾರೆ ಅಂತ ಆರೋಪಿಸಲಾಗಿದೆ ಪ್ರವಾದಿ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಮತ್ತು ಇಸ್ಲಾಂ ಧರ್ಮದ ವಿರುದ್ಧ ಆಕ್ಷೇಪಾರ್ಹ ಹೇಳಿಕೆಗಳಿಂದ ಸರಳ ದ್ವೀಪದ ಮಠಾಧೀಶರಾದ ರಾಮಗಿರಿ ಮಹಾರಾಜರ ಅವರ ತೊಂದರೆಗಳು ನಿರಂತರವಾಗಿ ಹೆಚ್ಚುತ್ತಾ ಇವೆ ರಾಮಗಿರಿ ಮಹಾರಾಜರ ಹೇಳಿಕೆ ವಿರುದ್ಧ ಮುಸ್ಲಿಂ ಸಮುದಾಯದಲ್ಲಿ ಆಕ್ರೋಶ ಹೆಚ್ಚಾಗಿದ್ದು ಇಂದು ನಗರದ ಅಂಬೇಡ್ಕರ್ ವೃತ್ತದಲ್ಲಿ ಎಸ್ಡಿಪಿಐ ವತಿಯಿಂದ ನಡೆದ ಬೃಹತ್ ಪ್ರತಿಭಟನೆಯಲ್ಲಿ ಹಲವು ಆಕ್ಷೇಪಾರ್ಹ ವಿಷಯಗಳ ಕುರಿತು ಚರ್ಚೆ ನಡೆಸಿ ರಾಮಗಿರಿ ಮಹಾರಾಜ ಅವರಿಗೆ ಮರಣದಂಡನೆ ಶಿಕ್ಷೆ ವಿಧಿಸುವಂತೆ ಒತ್ತಾಯಿಸಲಾಯಿತು स्वामी आते हैं बहुत स्वामी जाते हैं जो स्वामी है हमारे बसवेश्वर स्वामी है सिद्धेश्वर स्वामी वैसे स्वामी कौन से भी जागृत नहीं करते हैं ये छोटे रहते थोड़े जरूरत नहीं है हमारे हुजूर के सैन में जो भी गुस्सा की करेंगे उसे ताकत भी है हमने वार्निंग भी है हमने तो बोलेंगे मां बाप को बोला हमें सुनेंगे हमारे हुजूर को जो भी बोलेगा उसे पीठ लगेंगे कहा पीठ लगेंगे एक हमें डर को बैठने वाले नहीं हमारे हुजूर के श्यान में कोई भी गुस्सा के करेंगे उसे छोड़ेंगे नहीं उसे पीट लगेंगे छोड़ेंगे मरेंगे मीटिंग एक सेकंड में आधे सेकंड में उसे अल्लाह कानून कार्रवाई करेंगे कानून कार्रवाई के बारे में पीठ लगेंगे क्या होता तो है उसे हमारे ओन सीबी सरकार अंदर पी लगेंगे महाराष्ट्र सरकार अंदर केंद्र सरकार अंदर हमारे कर्नाटक सरकार ने इसे जल्द से जल्द अरेस्ट करो कर को ऐसा कोई से स्वामी नहीं बोलते हैं स्वामी के ड्रेस पहने हैं मांतगिरी मांतगिरी नहीं है ये रामगिरी नहीं है, है।, है। मांतगिरी है ऐसे कुछ छोड़ना नहीं कभी एक ना बोले दूसरा बोले किससे सिद्ध करेंगे तो खुशियाँ हमें किसके मजहब को छेड़ते हैं हमारे मजहब उतने छेड़े हमारा दस गाली जो हमें काटे हमारे हजूर को कोई भी बात नहीं करना जो भी बात करेंगे उसे हमें छेड़ेंगे उसके घर पर जाएंगे कोर्ट ले जाएंगे जेल पहुंचेंगे जेल पहुंचा तो छोड़ेंगे ना को कैसा श्यान सी आए उतना श्यान सी सब पे करा देंगे भी क्या भी पुकारो पुकारी क्या भी करना कर बात करना न को அத்தாச்சாரி நம்ம மார்க மார்கு நம்ம பிரவாதியா மார்கர்சனி பிரச்சனை கேட்கிறேன் ரம் ரஹீம் பாபா யாரும் இட்லி சர்ச் அத்தியாச்சாரிகள் இச்சிஸ்டி ரஹிம் அத்தாச்சாரி அத்தியாச்சாரி நினைவு மார்கர் ನ್ನ ನೋಡಿದಾಗ ಎಷ್ಟೋ ನಿಟ್ಟಿನಲ್ಲಿ ಬರುತ್ತೆ ಆ ಸ್ವಾಮೀಜಿಗಳು ಎಲ್ಲವನ್ನು ನಿತ್ಯರ ನಾವು ನೋಡಿದಾಗ ಇಂತ ಮಾರ್ಗದರ್ಶಕರು ಅವರು ಮುಸ್ಲಿಂ ಧರ್ಮಗೆ ಅವರು ಮುಸ್ಲಿಂ ಧರ್ಮವನ್ನ ಸ್ವೀಕರಿಸುವಂತ ಅತ್ಯಾಚಾರಿಗಳಲ್ಲ ಅವರು ಅವ್ರು ಯಾವ ಧರ್ಮಕ್ಕೆ ಸೀಮಿತ ಇದ್ದಾರೆ ಅವ್ರು ಯಾವ ಧರ್ಮದಲ್ಲಿ ಇದ್ದಾರೆ ಅಂತಕ್ಕಂಥ ವಿಚಾರವನ್ನ ನಾವು ತಾವು ನೋಡ್ಬೇಕಾಗುತ್ತೆ ಇಂತಹ ಮತಗಳನ್ನ ಹೇಳಿ ಈ ದೇಶ ಸುಂದರವಾಗಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ದೇಶವನ್ನು ಒಡೆಯುವಂತ ಕೆಲಸ ಈ ಸ್ವಾಮೀಜಿ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ ಈ ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಮಾತ ಹೇಳಿದ್ರು ನಿಜವಾಗ್ಲೂ ಅವರು ಈಗ ಇಲ್ಲಿ ಗೆಲ್ಲಿಸಬೇಕು ಯಾಕಂದ್ರೆ ಈ ಭಾರತ ದೇಶ ಶಾಂತಿ ಯುದ್ಧವಾಗಿರತಕ್ಕಂತ ದೇಶ ಈ ಶಾಂತಿ ಯುದ್ಧ ದೇಶವನ್ನ ಹಾಳುಮಾಡ್ುವಂತ ಪ್ರಯೋಗವನ್ನ ಮಾಡುತ್ತಿದ್ದಾರೆ ಅದಕ್ಕೆ ದೇಮಾರಿ ಬಂದಿದೆ ಇವತ್ತು ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಸೇರಿದ್ದೀವಿ ಇಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲಿ ಸೇರಿಕೆ ಕಾರಣ ಏನಪ್ಪಾ ಅಂತಂದ್ರೆ ਉਸਨੇ ಏಕ ರಕ್ತೋ نہیں ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಆಯುಷ್ಯಮಾನಕಿ ರূহೂ کو مجروح کیا ہے ہم ہم हम उम्मीद करते हैं इस हुकूमत से कि इस पपा को जो आरस किया जाए और बिहान की बात भेज दिया जाए शुक्रिया हरामगिरी के लिए हरामगिरी के लिए हमारे नबी मोहम्मद वसल्लम को रखमत बनाकर भेजा गया हमारे नबी मोहम्मद को नाती एक है रखमत बनाकर भेजा गया नकुल शर्मा जैसी गुफ्तार नकुल शर्मा जैसी जाम लड़की के लिए हमारे नबी वसल्लम को रमत बनाकर भेजा गया

एक यहूदी एक यहूदी उसका हा, हाँ नाम हाँ, माइकल हाथ नामी एक यहूदी है जिसने एक थ्री द्री द हंड्रेड किताब नामी द हंड्रेड नामी एक किताब लिखी वो हमें हुम सलील्ला वसलम से कितनी मोहब्बत है लेकिन मैं आप लोगों के सामने बता रहा है कि हमें ये मोहब्बत अपने घरों में रहकर जतानी नहीं है जब दात हजूर सल्ला वल्लम की शान में गुस्ता की गई आ रही है तो हमें रातों पर आना जरूरी है और उस जालिम को उस शख्स को सजा दिलाने के लिए हुकूमत पर तो प्रेशर डालना जरूरी है जब राम इस रामगिरी ने इस मौके पर जो है ऐसे अल्फाजों का इस्तेमाल किया जो हमें दोरा ना सिर्फ नहीं समझते लेकिन इसके बावजूद आज भी आजाद घूम रहा है और एक बात मैं आप लोगों के सामने बताऊं, जब इस बात की शिकायत महाराष्ट्र के सीएम तक पहुंची तो अफसोस एक जहारत वाला बयान महाराष्ट्र के, के सीएम एक नाथ शिंदे ने दिया कि इस मुल्क के अंदर साधुओं की तादाद बहुत ज्यादा है आप लोग साधुओं को कुछ नहीं उखाड़ सकते बल्कि मैं ऐसे जाहिला में जुमले का जवाब देना चाहता हूँ कि हमें कोई साधुओं के तादाद से कोई लेना देना नहीं है बल्कि साधुओं को भेज में छुपे ऐसे पाखंडी बाबाओं के ऐसे पाखंडी बाबाओं को जेलों के पीछे हमारा मकसद है शांति का पैगाम लेकर आए हैं। अरे हमें क्या तुम्हारे हमने शांति सिखाओगे हम तुम्हें बताते हैं शाम में गुप्ता जी के बावजूद आज भी मुसलमान खामोशी से प्रोटेस्ट कर रहा है तो ये हमने शांति का मिसाल है, है।, तो है। वरना याद रखो वरना याद रखो तुम्हें सजा देने के लिए हमें किसी की जरूरत नहीं है

आज भी मौजूद है मैं कल आज सुबह में एक शख्स एक ऐसे शख्स से बात किया कि आज को आज यहाँ पर प्रोग्राम के तल्लुक से आज यहाँ पर प्रोटेस्ट में आने के तल्लुक से एक एक दिजापुर की जाने वाली अस्थित सजी के सामने जो मेमोरेंडम लिखे हैं उसको कह रहे हैं जो कन्नड़ भी लिखा है माननीय जिलाधिकारी ಜಗತ್ತಿನ ಅತ್ಯಾಚಾರಿಗಳು ಯಾರು ಅಂತಕ್ಕಂಥ ಮತ್ತೆ ಹೇಳ್ತಾನೆ ಅವರು ಪರವಾಗಿ ಅತ್ಯಾಚಾರಿ ಅಲ್ಲ ಮುಸಲ್ಮಾನ ಧರ್ಮದ ಅತ್ಯಾಚಾರಿ ಅಂತಕ್ಕಂಥ ಹೇಳ್ತಾರೆ ನಾನು ಹೇಳ್ತೀನಿ ಏನು ತಪ್ಪಾಗಿದೆ ನಮ್ಮ ಧರ್ಮದಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಪರವಾಗಿ ಅವರು ಯಾರು ತಪ್ಪು ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ ಮನುಷ್ಯನಾಗಿರ್ಮಾನ ಬೇರೆ ಯಾರು ತಪ್ಪು ಮಾಡಿರ್ಬೋದು ಆದ್ರೆ ಪರವಾಗಿ ಅವರು ಎಂದೂ ತನ್ನ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ತಪ್ಪನ್ನು ಮಾಡಿರಲಿಲ್ಲ ಈ ದಿಸೆಯಲ್ಲಿ ನಾನು ಆ ಸ್ವಾಮೀಜಿ ಒಂದು ಕಿರು ಮಾತನ್ನ ಹೇಳಲಿಕ್ಕೆ ಇಚ್ಛಾ ಪಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ ತಾವು ನಿರಂತರ ಸುದ್ದಿಗಳಿಗಾಗಿ ನೋಡ್ತಾ ಇರಿ ಎ ನೈನ್ ನ್ಯೂಸ್